टीबी क्या है? टीबी क्षय रोग के साथ शुरुआती संकेत। टीबी ट्यूबरक्लोसिस एक संक्रामक इन्फेक्शियस बीमारी है जो मुख्य रूप से फेफड़ों को प्रभावित करती है। यह माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक बैक्टीरिया से होती है। जब टीबी से पीड़ित व्यक्ति खांसता, छींकता या जोर से बोलता है तो हवा में फैले छोटे छोटे कणों जरिए यह दूसरे लोगों तक फैल सकती है। टीबी 7 शुरुआती संकेत। 1 लगातार 2 सप्ताह या उससे अधिक समय तक खांसी। 2 खांसी में खून आना। 3 शाम या रात में बुखार आना। 4 रात में बहुत ज्यादा पसीना आना। 5 तेजी से वजन कम होना। 6 भूख कम लगना और लगातार कमजोरी। 7 सीने में दर्द या सांस लेने में तकलीफ। अपनी सेहत का ध्यान रखें और ऐसी ही हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो और सब्सक्राइब करें